أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي التهامي الصادق الأمين الذي خدم به النبيين وأرسله رحمة للعالمين البشير المصدق والنذير المؤيد والسيد الممجد أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا وعهد على أدائهم وقتلتهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى حضرات گرامی آج اس ساتویں تقریر میں ہم آپ کے سامنے منجتن اہل بیت علیہ السلام ان کے بارے میں جو کچھ گفتگو اب تک رہی ہے ان عظمتوں کے بارے میں ان کی عظمتیں ان کی جلالت اور ان کا جو زندگی یہاں کا ایک لامحل ہمارے سامنے ہے وہ اسلام کی ایک پہچان شریعت کی ایک پہچان دین کی ایک پہچان قرآن کی ایک پہچان دیکھیے اگر ہم چاہیں تو ابھی آپ کے سامنے یہ بھی بیان کریں کہ ہم اس وقت آج کی تاریخ 1442 1442 ہجری میں ہیں اور 1442 ہجری کا مقصد یہ ہوا کہ حضور کو مدینے سے مکے سے مدینے آتے ہوئے 1442 سال ہو گئے ہجرت, لیکن اس 1442 سال سے اوپر صرف آپ کو متوجہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں, تفصیل میں نہیں جاؤں گا. ہمارے سامنے جو اسلامی تاریخ ہے, جو اسلامی حکم ہے, جو اسلامی قانون ہے, جو اسلامی زندگی ہے, یہ سب سمجھنے سمجھانے کی باتیں ہیں. آپ جانتے ہیں کہ میں روایتی طور پر نہیں پڑھتا ہوں, بہت پڑھ چکا روایتی طور پر, کچھ سمجھنے سمجھانے کی بات ہمارے بچوں تک جائے. غور کرو کہ آج محرم 1442 سال کہ محرم کی ساتویں تاریخ ہے, اور اس ایک کوئی رسمی بات نہیں ہے. 1442 سال ہو گئے ہجرت کو حضور کی مکے سے مدینہ, لیکن اس سے پہلے آپ کی زندگی جو ہے وہ 53 سال ہے. مدینے میں 40 سال, مکے آ گئے 13 سال, پھر وہاں سے آپ مدینے مکے میں آپ ہیں 13 سال, 40 سال مکے میں ہیں ہجرت سے پہلے, اعلان نبوت سے پہلے مکے میں ہیں 40 سال, پھر 13 سال بھی آپ مکے میں ہیں اعلان نبوت کے ساتھ 53 سال, اب وہاں سے آپ مدینے آ گئے, 10 سال مدینے میں رہے, 63 سال کے سن پر آپ کی وفات. حضور کی وفات 10 ہجری ختم, 11 ہجری کی شروع. اس وفات سے 50 سال کے بعد 61 ہجری میں, 61 جیسے حضور کی وفات 10 آخری 11 کی شروعات وفات, ویسے امام کی ہمارے امام کی شہادت 60 میں سفر ہجرت میں, 61 ہجری کے محرم 10 محرم کو وفات شہادت, 50 سال. میں اس لیے ایک بار بار کہہ رہا ہوں اس بات کو کہ حضور کی زندگی وفات کے 50 سال بعد, اور حضور کی وفات سے پہلے جو کچھ ہمارے سامنے 53 سال, 40 سال,
बल्कि मैं 23 साल का हूँ, 40 साल की ज़िंदगी पर मैं अभी बात नहीं करता, 23 साल और 10, 23 साल आपके ऐलान नबूवत के साथ, 23 साल वो और बाद के 25 साल, इन 25 साल, 35 साल, 45 साल, 48 साल, इस 48 साल तकरीबन आधी सदी, सेंचुरी, आधी सेंचुरी में, आधी सदी में जो ऐलान नबूवत से लेकर बाद तक के वाक़यात यहाँ तक आ गए कि जिसके बाद जो कुछ तारीख में शुरू हुआ उसको बयान करने के लिए बड़ा वक्त चाहिए। मौला अली क्या हैं, हुजूर की ऐलान नबूवत की ज़िंदगी के वक्त और उससे पहले, अहले बैत क्या हैं उस वक्त और उससे पहले, और अहले बैत क्या है उसके बाद, बड़ी इबरत की बात है, गौर करें दुनिया का। फिक्रमंद हूँ कि कैसे इस तारीख पर बात करूँ, बड़ा वक्त सर्फ हो जाएगा, समेटता हूँ। सिर्फ इतना कहूँगा कि आज हमारे सामने इस्लाम के बड़े बड़े फ़िरक़े जो हैं वो गौर करें। 5 बड़े नाम हैं, हनफी, शाफ़ी, मालिकी, हम्बली, जाफरी, ये 5 बड़े फ़िरक़े सामने हैं, हनफी, मालिकी, शाफ़ी, हम्बली, जाफरी, जिसमें अगर मैं ये कहूँ कि हनफी और जाफरी बिल्कुल तकरीबन साथ साथ शुरू हो रही है बात, और दोनों के जो नाम पर फ़िरक़े हैं दोनों की शहादत और वफ़ात तकरीबन साथ साथ है। करबला के वाक़े के 20 साल के बाद एक ही सन में, सन 80 में, दो शख्सियतों की विलादत, एक ही हमारे आपके छठे इमाम, और एक जिनके नाम पर तमाम दुनिया में हनफी फिरका है, अबू हनीफा, सन 80 हिजरी दोनों की विलादत। बहुत तवज्जो की बात है ये, करबला के वाक़े से मैं इसलिए कहता हूँ ताकि इस मोड़ पर जहन रुके और आदमी गौर करे। मैं कह सकता था हुजूर की वफ़ात के बाद, लेकिन हुजूर की वफ़ात के 50 साल के बाद करबला है, और करबला के वाक़े के बाद जो हो रहा है, इसलिए आगे करबला के वाक़े के 20 साल के बाद ये दो शख्सियतें, करबला से वाक़े से 32 साल के बाद एक नया नाम और आया, बड़ा नाम आया, जिसके नाम पर फ़िरका है दुनिया में, मालिक। करबला के वाक़े के 90 साल के बाद, 90 ईयर्स बाद, एक और बड़ा नाम आया, शाफ़ी, जिनके नाम पर फ़िरका है दुनिया में। फिर करबला के वाक़े के 104 साल के बाद इमाम अहमद इब्ने मोहम्मद इब्ने अहमद इब्ने हम्बल, हम्बली, सन 80, वो दोनों हैं जिनके नाम पर फ़िरके बाद के, ये 3 या 2-3। तो इस तरह मजमूई तौर पर हमारे सामने 5 बड़ी फ़िरके हैं, 5 बड़े फ़िरके हमारे सामने। लेकिन ये सारी बातें जमा कैसे हुई? आप हम ऐसे ही लोग उस वक्त थे, ये कब आए? ये काबिल गौर बात है। वाक़े करबला सन 60 हिजरी, सन 80 हिजरी में ये 2 बड़ी शख्सियतें हैं, करबला के वाक़े 20 साल के बाद, फिर 32 साल के बाद इमाम मालिक, फिर उसके बाद 90 साल के बाद इमाम शाफ़ी, 104 साल के बाद इमाम अहमद इब्ने हम्बल, 134 साल के बाद करबला से, 134 साल के बाद इमाम बुखारी। इस 134 साल में जो करबला के वाक़े के बाद है, आप 50 साल जोड़ दें, तकरीबन 194 साल, 194 हिजरी,
امام بخاری کی پیدائش, اور واقعہ کربلا کی 146 سال کے بعد امام مسلم ہیں. یہ ولادتوں کی بات ہے. امام بخاری کی وفات 62 سال کے سن پر ہو گئی. جب ان کی وفات ہوئی تو وہ سن ہے ہجرت کا 148 یا 146 ہجری. 146 ہجری ہم 156 ہجری ہے جب امام بخاری دنیا سے اٹھتے, اور صرف 4 سال کے بعد ہمارے آپ کے شیعہ فرقے کے 11th امام کی وفات ہے. یہ سن 260 ہجری, وہ 256 ہجری. 256 ہجری. میں اس لیے کہہ رہا ہوں امام بخاری 62 سال کے سن پر دنیا سے اٹھے, 194 سال ہجری کا ہے جب آپ کی ولادت ہوئی, اور 256 ہے جب آپ چلے گئے. اس میں بھی آخری 12 سال ہیں جس میں آپ نے صحیح بخاری لکھی. ان کے سن کے, یعنی جب آپ کا سن 50 سال کا ہو چکا, نصف سینچری گزر گئی ہے, تو امام بخاری نے صحیح بخاری جمع کرنا شروع کی. 12 سال میں صحیح بخاری ہو گئی. میں آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں, جہاں جہاں میری آواز جائے تھوڑی دیر اس پر تجزیہ کر لیجئے. کوئی غلط بات نہیں ہے, تاریخ کے حقائق میں آپ کے سامنے کتاب سامنے رکھ کے ایک ایک سن سے پڑھتا, کون سن میں کیا ہو رہا ہے. ہو سکا تو شاید کل یا پرسوں پڑھ دوں گا. یہ غور کریں آپ کہ امام بخاری نے کیا کیا دیکھا. صحیح بخاری لکھتے وقت امام بخاری نے کیا کیا دور دیکھے یا سنے. بالکل قریبی کون کون سے دور امام بخاری نے. ادھر یزید کا دور ختم ہوا, معاویہ ابن یزید, اس کے کچھ عرصے تک یہ بنی امیہ کی حکومت چلتی رہی, جس کے اندر کربلا کے واقعے سے سن 60 سے صرف ہم 90 ہجری تک بھی آ جائیں, مختلف مشکل سے 28 سال ہیں. سن 60 سے 98 ہجری تک, اس 28 سال میں بھی ایسے تاریخی حالات ہیں کہ جو انتہائی ظلم سے بھرے ہوئے ہیں. ابن زبیر, حجاج ابن یوسف الثقفی, عبد الملک ابن مروان, ولید ابن عبد الملک جس کے دور میں حجاج کو پوری طاقت ملی, اور اس نے اپنے داماد اور اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کو ہندوستان مظلوموں کے تعاقب میں بھیجا. تاریخ چھوڑتا ہوں سب, یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ دور سب گزر رہے ہیں. حجاج جب مرا ہے اس وقت بہت بڑا نام ہے علماء صوفیہ میں, حسن بصراوی کا بہت بڑا نام ہے. حسن بصراوی سے جب پوچھا گیا حجاج کے مرنے پر, عبد الملک کے مرنے پر, عبد الملک ابن مروان بنی امیہ کا بڑا بادشاہ جب یہ مرا, اور ولید ابن عبد الملک جب یہ مرا, عبد الملک ابن مروان اس کا بیٹا ولید ابن عبد الملک, تو جب ان سے پوچھا گیا تو حسن بصراوی نے کہا میں کیا کہوں اس شخص کے بارے میں, حجاج کان سیئات من سیئاتہ, ابن الوردی کے جملے ہیں. میں کیا اس شخص کے بارے میں کوئی لفظ کہوں کہ جس کے گناہوں میں سے ایک گناہ خود حجاج ہے. اور لکھا کہ جب حجاج مرا
احصيت قتلا فكانوا 120,000. اہل بیت کے چاہنے والوں میں جو مقتول ہوئے اس کے ذریعے سے ان کا جب شمار کیا گیا تو 120,000. 120,000 کا قاتل حجاج. اس کا دور آئیے. سلیمان ابن عبد الملک اور فلاں ہوتے ہوتے یہ تاریخ چل رہی ہے, یہاں تک کہ وہ وقت بھی آیا کہ بنی عباس کا دور شروع ہوا. بنی عباس کے دور میں کون کون ہے, میں ان سب تفصیلات کو چھوڑتے کہ وقت کم رہے. متوکل, وہ متوکل جس نے اپنی حکومت کے دور میں یہ کوشش کی کہ امام حسین کی جہاں پر نشان قبر جہاں ہے اس پر نہر جاری کرے اور چاروں طرف جو مکانات چاہنے والوں کے منہدم کر دیے جائیں. ظلم و جبر, اس ظلم و جبر کے ماحول میں وہی متوکل اپنے مرنے سے 2 سال پہلے اس نے اپنے 2 بیٹوں معتز اور معیت کے لیے, اس وقت کے بہت بڑے صوفی عالم تھے ابن السکیت, ان سے پوچھا. اللہ اکبر, یہ وفات شہادت وفات رسول اور شہادت امام حسین کے بعد کے واقعات ابھی آپ غور کریں. اس نے ابن السکیت سے پوچھا, یہ میرے دونوں بیٹے معتز اور معیت یا معیت, تم ان کو زیادہ دوست رکھتے ہو کہ امام حسن اور حسین کو؟ وہ پوچھ رہا ہے متوکل, بادشاہ وقت, خلیفہ بنی عباس, تم میرے 2 بیٹوں کو زیادہ پسند کرتے ہو یا ان دونوں کو؟ حق گو اس وقت بھی کیسے کیسے تھے. ابن السکیت نے ایک جواب دیا, بعض روایات نے یہ جواب دیا پلٹے, کہا کیا پوچھتا ہے اپنے دونوں بیٹوں کے مقابلے میں امام حسن امام حسین کو؟ علی کا قمبر جو تھا وہ بھی ان دونوں سے بہتر تھا, تو اس سے بھی بہتر تھا. علی کا غلام قمبر بھی ان دونوں سے اور تجھ سے بہتر تھا. پوری سند کے ساتھ یہ بات آپ سے کہہ رہا ہوں, کوئی جذباتی بات نہیں ہے. جس پر اس نے ان کے پیٹ پر ایک لات ماری, شکاو مبارک پر گدی میں شگاف دے گئے, زبان باہر کھینچ لی گئی, شہید کر دیا گیا ابن السکیت. اس جرم پر میں عام مورخین اسلام سے, علماء اسلام سے, محققین اسلام سے کہوں گا, اس واقعے کے وقت حضرت امام بخاری کا سن کتنا ہے؟ 38 سال. ابھی 12 سال باقی ہے ان کو کہ وہ صحیح بخاری شروع کریں. 38 سال جوانی. متوکل کو قتل کر دیا, اس کے بیٹے منتصر نے شراب کی حالت میں سب کے سب, یہی محفل شراب رات کا وقت, اس نے اشارہ کیا منتصر نے, ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے. پھر وہ بس میں اس لیے زحمت دے رہا ہوں, جب صحیح بخاری لکھنا شروع کی امام بخاری نے, 25 ظالمانہ حاکمانہ انداز سامنے ہیں, یہ وہ وہ, اس کا قتل اس کا قتل, اس کے لیے خانوادہ رسالت کے لیے ایک انبار لگا ہوا ہے ظلم و ستم کا ہر طرف سے. یعنی سب طرف ایک یزیدی کردار ہے جو چل رہا ہے. اب میں آپ سے اور سب سے سوال کرتا ہوں, کربلا کے واقعے کے 20 سال کے بعد امام بخاری, 50 سال ان کی زندگی کے گزرے, صحیح بخاری لکھنا شروع کی 12 سال میں لکھی, جب 62 سال کا ان کا سن ہوا تو یہ اٹھ گئے دنیا سے, 256 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی.
और उसके कुछ अरसे के आसपास ये सारी बातें आपको नजर आएंगी। अब मैं एक सवाल हमेशा किया करता हूं, आज मैंने तो तफसील से बात कह के कही, सारा इस्लाम, पूरा इस्लाम कहां मिलेगा? आम आलम इस्लाम से पूछता हूं। हम लोग कहेंगे शिया जाफरी उसूल काफी तहजीब इस्तिफसार मनला इजरुल फकी। आम आलम इस्लाम से पूछूंगा आपको पूरा इस्लाम कहां से मिलेगा? कहेंगे सही बुखारी, सही मुस्लिम, इब्ने दाऊद, माजा, तिरमिजी, सुनन, इमाम नसाई। ये सिहाय सित्ता में सबसे ऊपर सबसे अहम तीन किताबें सही बुखारी, सही मुस्लिम, तिरमिजी। इनमें भी सबसे अहम जहां सबके फतावा मिलेंगे, बहुत तवज्जो कीजिएगा, सही बुखारी सही मुस्लिम में आपको ऊपर के चारों इमाम अइम्मे अरबा जो हैं हमारे आलम इस्लाम के लिए, इमाम अबू हनीफा, इमाम मुस्लिम, और उसके बाद आपके सामने तिर्मिज़ी और दाऊद और सब। सबसे अहम इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, शाफ़ई, हम्बल। इन चारों के नाम पर दुनिया में जहां जहां फिखे हैं वो मानने वाले हैं, इन सब के चारों बड़े जो उनके इमाम और फतवा देने वाले हैं, इन सब के फतावा, शरई अहकाम, तफसील, कैसे नमाज पढ़ो, कैसे वजू करो, कैसे घोड़े पर बैठ के नमाज पढ़ो, कैसे मैदान में पढ़ो, क्या करो नमाज में, क्या पढ़ो, क्या तहारत, किस तरह करो, किस तरह करो, हज में जाओ तो क्या करो, सारे अहकाम शरीयत इन चारों से आपको अगर मिलेंगे तो बुखारी में, सही बुखारी में, सही मुस्लिम में। तमाम आलम इस्लाम के फिरकों की ये मुस्तनद किताबें हैं जिसमें सारे मसाइल फिकहिया शरिया आपको मिल जाएंगे। मैं इस पर सवाल करता हूं कि वाकई करबला से आगे की 200 साल की तारीख में इन बड़े बड़े जो जहां जिनके नाम पर फिरके हैं और जो उनके फतावा हैं और जिन किताबों में ये फतावा नकल हुए हैं, इनमें किसी एक जगह मुझे दिखाओ यजीद की तारीफ। जब कहीं यजीद की तारीफ न हो, आज कोई यजीद के हमनवा बन जाए तो ना ये हनफी है, न मालिकी है, न शाफी है, न हम्बली है, न जाफरी है, ये क्या है? यजीदी के सिवा कुछ नहीं है। सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हमने आपके सामने 25 मिनट में तारीख बयान कर दी है। कितनी तारीखों को देखने के बाद वो पूरे जिम्मेदारी से मेरी आवाज दुनिया में जहां जहां जा रही है रिकॉर्ड होके जाएगी, तो मेरी इस बात पर गौर करें। आप एक हदीस लाओगे वो खुशन दुनिया वाली, उस पर मैं लिख चुका हूं पहले, जो रास्ते में बैठकर ऐशो निशात करता रहा, अशार पढ़ता रहा, मैंने क्या क्या मोहम्मद अशार पढ़ता रहा, वो जो जाने वाले उन्हें मैं क्यों जाऊं, कहे के लिए जाऊं, मेरे लिए जिंदगी ये दुआ है, ये जगह है, ये ऐशो निशान, राह कुस्तुनतुनिया तक गया था, गया नहीं था, उसको आप फजाइल में बयान करने लगे। गौर करो, हुजूर की वफात के 240 साल के बाद, 244 साल के बाद, 244 साल तक इस्लाम किन किन रास्तों से गुजरा, किन किन राहों से गुजरा, ऐसे आलम में भी अगर इमाम बुखारी कुछ अहादीस वो लिखें जो मधे अहले बैत अथार में हो, तो पहचान लो कि तलवारों के साए में किसी की मधा करना और है।
और शराब के नशे में किसी ने बोलना और है। महफिल शराब कबाब में नशे के आलम में किसी की मदा करना और है, और जेर खंजर किसी की मदा करना और है। हकीकत क्या है? हकीकत यह है, मैं किताब लाता, छोड़ दिया मैंने कि बहुत ज्यादा होगा, हवाले देता आपके सामने कि जब इमाम हसन ने, अभी करबला का वाकया 10 साल बाकी हैं, फर्जंद रसूल, कल तक मैंने आपसे मौला अली, आज भी उन्हीं के बारे में, लेकिन थोड़ा तारीख के तज्जिये के साथ बात है। हुजूर की जिंदगी क्या है, कल मैंने आपके सामने बयान किया था, क्या दावत जुला शीरा, हुजूर की जिंदगी के जो 23 साल हैं उनमें जब हिजरत होने वाली, उससे पहले जहां से इस्लाम और नबूवत का ऐलान हुआ, उस वक्त बहुत लोग मौजूद थे उस दस्तरखान पर, 40 लोग, अली 40 को बुलाओ, कोई जज्बाती गुफ्तगू नहीं है, एक पाए गोस्फद, एक सा गंदुम की रोटी। पहले दिन जब हमारे हुजूर ने ये फरमाया कि मैं ये पैगाम ये लाया हूं, और ये अबू लहब उठा और बात को काट दिया, बात को काट कर सबको लेके चल दिया सिवाय वो जो हुजूर से करीब थे। उस वक्त हमारे हुजूर ने, फिर एक जुमला कह दो आप खुश होंगे, इसको भी इब्नुल वर्दी जैसे मुअर्रिखीन ने लिखा कि जब अबू लहब हुजूर की बात बीच में काट के पहले दिन सबको लेके उठ के चल दिया, बिला तशबीह कहता हूं, माफ फरमाइएगा, कहा कोई तशबीह नहीं है, एक जर्रे बेमकदार उनके गुलामों के गुलामों का गुलाम मैं हूं, जर्रे बेमकदार, लेकिन अगर मैं समझाने के लिए इतनी बात कहूं, अभी मैं बात कर रहा हूं और एक साहब खड़े हुए सुन रहे हो सामने, और ये कह के वो चल दें, हमें चलो ये क्या बोल रहे हैं। मजालिस में भी कभी कभी होता है, मैं कहां सुनने जा रहे हो, माशाल्लाह ऐसे होते हैं, कल भी था नेट के ऊपर, तो अगर कोई साहब वहां खड़े हो जो हमारे में से हम लोगों में ना हो, वो ये कहें चलो कहां सुन रहे हो, कुछ क्या गुजरेगी। अब अगर मैं सुन लूं उनसे कि मैं चलो क्या सुन रहे हो, तो मैं अपने किसी चाहने वाले से जिस पर बड़ा एतबार होगा, बड़ा भरोसा होगा, जिसको मैं वो मुझे बहुत चाहते हो, उन्हीं से तो कहूंगा। हमें देखिए ये क्या किया इन्होंने, शिकायत अगर करूंगा तो इस मजमे में उसी से तो करूंगा जिसको मैं बहुत चाहता हूं। देखिए क्या कह रहे थे, क्या किया जाए, होता है नेचर है, फितरत है। वहां क्या मंजर हुआ, इतने लोग थे, जब सब को लेके चला गया तो मोर्चे से लिखा हुजूर मुड़े, जिनको आप 10 साल के सिन का कहें, मौला अली की तरफ मुड़े, ऐ अली तुमने देखा इन्होंने किस तरह मेरी बात काट दी, ये रसूल ने अली से क्यों शिकवा किया। बहुत लोग थे, किसी से शिकवा ना करके बतलाया कि इतना बड़ा मैसेज जो मैं लेके आया हूं, मेरी बात खत्म होने से पहले काट के ही निकल गया मेरी बात को, तो किससे कहूं, उसी से तो कहूंगा जो सब कुछ समझता है। सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद, तारीख के बाद बड़े तारीख के सफात पर बात छोटे छोटे जुमले बड़ी कीमत रखते हैं, जिनको कोई बयान नहीं करता लिखता नहीं। मैंने भी आज जिंदगी पहली बार आपके सामने बयान किया इसको, है अली तुमने देखा इस शख्स ने मेरी बात पर अपनी बात बाला कर दी, काट दी बात, चला गया। अच्छा तो अली ऐसा करो कल फिर बुलाओ,
कल फिर सबको खाने में बुलाओ, कल फिर बात करूंगा। दूसरे दिन फिर अली ने सबको बुलाया, फिर वही हुआ। तो कम से कम अब तो मानो कि अव्वल कौन ईमान लाया, अव्वल कौन इस्लाम लाया, ये देखो। सबसे पहले अभी ऐलान करने से पहले रसूल किसको पुकार रहे हैं मदद के लिए? आइए आगे बढ़े। हमने देखा ये 13 साल कैसे गुजर गए। अच्छा चाहिए पूरा मुझे कि मैं इन 13 साल बर्बादें करूं। छोड़िए, आखिरी बात करूं हुजूर, चले इन सारे मामलात से निकल कर अब मदीने चलो। वो पहला मौका था, अली देखा, अब मक्के की जिंदगी का ये आखिरी मौका है। या अली इधर आओ, वहां भी अली थे, यहां भी अली है, वहां भी अली, उसमें भी हर कदम हजरत अबू तालिब, हजरत जाफर, हजरत हमजा, ये सब के सब साथ हैं। फिर हजरत जाफर चले गए हफ्शा, मगर हजरत अबू तालिब साथ थे। हजरत जाफर के हफ्शा चले जाने, हिजरत करा देने के बाद अब 27 साल तक हजरत अबू तालिब साथ हैं। हुजूर के मक्के से मदीने की तरफ जाने से 3 साल पहले हजरत अबू तालिब की वफात हो गई, हजरत खदीजा की वफात हो गई। अब कौन है, या रसूल है, या अली है, या घर के लोग हैं? अली बिस्तर पर सो जाओ, या अली ये बिस्तर, ये सब चादर, ये मेरी सब चादर लो और सो जाओ। या रसूल अल्लाह, इतने खतरनाक मौके पर आप अपने भाई को हुक्म दे रहे हैं सब चादर लो, ओढ़ो और सो जाओ। ऐसे मौके पर तो आदमी कहता है मैं तो जा रहा हूं, बड़े होशियार रहना। लेकिन कितना कॉन्फिडेंस है, कितना एतबार है, कितना यकीन है, जिसे सुला रहा हूं वो है कौन? मैं एक जुमला यहां कहा करता हूं, इस साल में ये बात रह ना जाए, पता नहीं आगे कब, तो मैं इसको कह दूं। मौरखी ने लिखा कि जिस मकान में सब ने जमा होकर मशविरा किया कत्ल रसूल का, उस मकान में ये लोग हमेशा इसलिए जमा होते थे कि बड़े बड़े अरब के सरदार, दानिश्वर, समझदार वहां आए और वहां के मसाइल बाहर के तय करें। यानी उस जगह को आप उन तमाम कबीलों की पार्लियामेंट कह लीजिए। उस पार्लियामेंट में अरब के चुनिंदा लोग आते थे, 1500 लोगों में से चुने हुए 40 लोग वहां हैं। अरब के बड़े बड़े कबीलों के 1500 लोग जो थे, उनमें से चुने हुए सिलेक्टेड मुंतखब 40 लोग उस रात उस घर में आए। बस और कोई नहीं आएगा, दरवाजा बंद करो, ये 40 आएंगे। वो 40 आए, उन 40 ने खूब मशविरा करके, खूब राय करके, अच्छी तरह तय करके तय किया, ये 13 लोग या 11 लोग ये हमारी तरफ से सेलेक्टेड हैं, बेहतरीन तलवार चलाने वाले हैं, जैसा वक्त और मौका होगा वैसा जवाब देने वाले हैं, इन 13 को इन्हें भेजो। हम सब की 1500 की नुमाइंदगी, 40 की नुमाइंदगी, ये तेरह गोया अरब की तमाम बहादुर लोगों की नुमाइंदगी और अरब के तमाम अकलमंदों की नुमाइंदगी, सारी अकलों की नुमाइंदगी और तमाम शहसवारों, बहादुरों, शजान अरब की नुमाइंदगी करने वाले 13, इनको घर के चारों तरफ खड़ा कर दिया गया। अब मैं सारी दुनिया के लोगों से पूछूंगा, ये 13 कितनों की नुमाइंदगी कर रहे हैं? तलवार चलाने वालों की भी और अकल पर गुफ्तगू करने और भरोसा रखने वालों की भी। अब रसूल बिस्तर पर किसको सुनाए? उसी को सुनाएंगे जो 13 तलवारों का भी जवाब दे और अरब की तमाम अकलों का भी जवाब दे। सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हाँ अजीजा ने गिरा, मैं यहीं रोकता हूँ क्योंकि आज की तारीख
कमी ना रह जाए बात में, वो मेरे मौला अली जो ऐसे थे उनके लिए वो वक्त भी आया कि मेंबरों से गलत गुफ्तगू शुरू हुई। आज की तारीख जिसके फर्जन की बात हम याद करते हैं, इमाम हसन, जब उन्होंने मुआयदा किया तो उस मुआयदे में यह भी लिखवाया कि अल्लाह तो सब अलिया, अली पर सब वो शब्द न किया जाए। वक्त नहीं है अजीजा ने रवि कि मैं इसको कहूं, बहुत सी बातें कहने की हैं। ये सब बातें कब जाके कब तक चलती रही? 199 हिजरी तक, बाद रसूल 50 साल माइनस कर दीजिए, तकरीबन 140 साल तक चलती रही। अब्दुल उमर इब्ने अब्दुल अजीज का जमाना आया, उसने किस तरह रोका वो भी वाकया छोड़ेंगे हम, शायद बाद में आ गए कल इंशाल्लाह या परसों। मिंबर पर आने के बाद रोका उसने, तो वो इमाम हसन मुआहदा, उसके अंदर मुख्तलिफ इकरार लिए गए, ये करोगे ये नहीं करोगे। और मैं एक जुमला कहा करता हूँ, इमाम हसन ने ये लिखवाया कि आइंदा से मेरे बाबा अली की शान में ये गुफ्तगू नहीं होगी। उसने लिखा, इकरार किया कि अच्छा नहीं होगा। मैं पूछता हूँ उसने क्यों नहीं लिखवाया इमाम हसन से? अरे क्या कहना, वाह वाह वाह, इन्होंने लिखवाया वहां गालियां नहीं बकी जाएंगी, तो उसने क्यों नहीं लिखवाया कि आप भी ऐसा नहीं करेंगे? उसका मुतालिबा न करना, मौला हसन का मुतालिबा करना, ये बतला रहा है दोनों घरानों की तहजीब पहचान लो। सलावत मोहम्मद व आले मोहम्मद, वही इमाम हसन जब जहर दिया गया उस आलम में, जहर मुआयदा हो चुका, वक्त गुजर गया, मेरे और आपके इमाम बिस्तर पर इस कर्म कैफियत में है कि जिगर टुकड़े टुकड़े होकर गिर रहा है। एक एक को बुलाकर वसीयतें फरमाई, जब सबको वसीयत कर चुके, देखा है गोशे में उनका एक कमसिन बच्चा खड़ा है, उसको बुलाया, एक तावीज की शक्ल में तहरीर दी, बेटा इसे गले में डाल दो और इसको खोलना मत, जब बहुत सख्त वक्त कोई आए तो खोलकर देख लेना। मोरखी ने लिखा इमाम हसन खूनरेजी से कितनी नफरत फरमाते थे, क्या आपने यहां तक वसीयत की कि मेरी लाश को, मेरे जनाजे को मेरे नाना के पहलू में दफन करना, लेकिन अगर रोका जाए तो फिर मेरे माँ की पहलू में दफन कर देना। और यही वजह है कि जब वक्त आ गया तो मौलिकी ने यह भी लिखा कि इतने भी इमाम हसन को सुनने को मिला कि आपकी बहन ज़ैनब आ रही है, जैसे ही सुना फरमाया तश्त हटा दिया जाए कि ज़ैनब की नजर इन टुकड़ों पर जिगर के न पड़ जाए। क्या कहें, कैसे अर्ज करें, वही ज़ैनब हैं जिनके लिए आज इमाम हसन ने कि उनका खून जिगर सामने तश्त में हट जाए, वही ज़ैनब करबला में किस किस को लाया जाते देख रहे। वक्त वो आ गया कि करबला में एक एक की शहादत, उसी आलम में हमारा आपका शहजादा इमाम हसन का फर्जंद कासिम आए, आकर अर्ज की चचा मुझको भी मैदान में जाने की इजाजत बताओ। मैं जल्दी जल्दी आपसे कहूँ, अर्ज करती है, जब ये अर्ज किया तो इमाम ने फरमाया है बेटा तुम तो मेरे मरहूम भाई की यादगार हो,
आ गए मायूस गोशे में एक तरफ जाके बैठ गए कि मंजर याद आया, कभी मैं छोटा सा था, मेरे बाबा दुनिया से जा रहे थे, गले में ये तावीज़ डाला था, एक मरतबा उतार के खोला देखा तो उसमें लिखा हुआ था या बुनैया इला अतैता मा अम्मका हुसैन बकरबला वक़द अहातत बिल अदा। है बेटा, जब कभी तुम करबला में अपने चचा हुसैन के साथ पहुंचना और देखना दुश्मनों ने घेर लिया है तो नुसरत में कोई कमी ना करना। बहुत खुश होकर आए, खत दिया। इमाम ने उस खत को देखा, मुद्दतों के बाद अपने भाई की तहरीर को देखा, भतीजे को गले से लगाकर रोना शुरू किया। चचा और भतीजे लिपट कर इस तरह रोए के मुअर्रिख लिखा वक़द ग़शिया अलैहिमा, लगा जैसे दोनों को गश आ गया। अपने भतीजे जनाब कासिम को इस तरह आरास्ता किया कि जब मैदान में जाएं तो लोग देखकर समझ लें कि ये बच्चा यतीम है। फौज यजीद के एक शख्स ने बाद में इसको लिखा और कहा, मैं करबला में खड़ा हुआ था कि मैंने देखा ख़याम हुसैनी की तरफ से एक बहुत कम सिन बच्चा आ रहा है जिसका रुख फौजों की तरफ है। वो कहता है मुझे ऐसा लगा जैसे सामने चांद चमक रहा हो, और जब वो करीब आया तो मैंने देखा वो घोड़े पर इस शान से बैठे हैं कि उनके बाएं पैर की जो नाले मुबारक है वो टूटी हुई है। देखकर इसने कहा कौन ऐसा इंसान होगा जिसे इस बच्चे पर रहम ना आ जाए कि इतने में एक शकी बढ़ा के मैं कत्ल करूंगा। हाँ दोस्तों, उसी वक्त मौरखी ने लिखा बेचारे साद ने जब हजरत कासिम की जंग को देखा खौफजदा हुआ, इधर उधर देखा, सामने फौज यजीद का एक बड़ा बहादुर शहसवार नजर आया अजरक शामी। आवाज़ी, ओ हजरत तू खजाना यजीद से बड़े पैसे पाता है, देख रहा है इस नौजवान को। देखा, कहने क्या चाहता है? कहा बढ़कर हमला कर। हजरत ने जवाब दिया, तुझे कहते शर्म नहीं आती? क्या तू नहीं जानता कि मैं अकेला 1000 सवारों के मुकाबले समझा जाता हूँ, मैं इस बच्चे से मुकाबला करूँ? इसने साद ने जवाब दिया, ओ हजरत तू नहीं जानता ये बच्चा किस खानदान से है, ये अली का पोता है, तुझे नहीं मालूम कि ये अकेला 1000 पर भारी है? 3 दिन का प्यासा होकर भी 1000 पर भारी है। वजीदाने गिरामी, चूंकि फरमाइश चंद से उसी आलम में बार बार पिसारे साथ ने कहा, तो उसने हिकारत से इतना कहा जवाब में, मैं क्या जाऊं, ये मेरे 4 बेटों में से 1 काफी है। अपने बड़े बेटे को इशारा किया, जाओ मुकाबला करो। उसने घोड़ा दौड़ाया, जनाब कासिम के करीब आया। इमाम हुसैन का भतीजा, मौला अली का पोता, इमाम हसन का फर्जंद, खामोश आते हुए देखते रहे। जब करीब आया, तलवार का वार किया, आपने अपनी सिपर पर रोका, सिपर कटी, कलाई तक तलवार आई, थोड़ी कलाई जख्मी हुई। हजरत कासिम पलटे, अपना कुछ लिबास निकाल कर एक थोड़ा सा रुमाल उससे अपनी कलाई को बांधना शुरू किया। रवायत में है कि इमाम ने देखा दूर से मेरे भतीजे के हाथ की सिपर कट चुकी है, किसी को भेजा हजरत कासिम तक ये सिपर दे आओ। वो सिपर भी हजरत कासिम ने दोबारा लिया। आपने फिर उसके मुकाबले की तरफ बढ़े, उसने झुंझलाकर तलवार का वार करने के लिए जब घोड़े को दौड़ाया, अजब मंजर था, उसके घोड़े ने ठोकर खाई। अजरक का बड़ा बेटा जो बड़ा शजा मशहूर था, घोड़े से जमीन पर गिरा, इस तरह गिरा कि उसके सर का खोद वोद बिखर गया, सर के बाल बिखरे हुए थे। तारीख में लिखा हजरत कासिम ने अपने घोड़े को उसके करीब पहुंचाया, उसकी पुश की तरफ घोड़े को पहुंचा के हाथ झुका के उसके सर के बालों को पकड़ा, और बालों को पकड़ के जब घुमाना शुरू किया तो सारे बालों को लपेटा अपने हाथ के ऊपर, बुलंद किया, और बुलंद करने के बाद कासिम 13 साल 3 दिन की प्यास, लेकिन तारीख लिखा घोड़े को दौड़ाना शुरू किया, चारों तरफ लश्कर को दिखाया ये कौन है मेरे हाथों पर। उसके बाद जब जमीन पर फेंका है तो तारीख में लिखा गया लम यप, उसके लिए 1 हड्डी तक ऐसी नहीं थी जो टूट ना चुकी हो।
یہ تھی قاسم حضرت قاسم کی شجاعت بہادری اس عالم میں بھی تین دن کی پیاس میں حضرت نے دیکھا آنکھوں میں تاریکی چھا گئی دوسرے بیٹے کو توڑایا وہ قریب آیا حضرت قاسم نے اس کو بھی قتل کیا تیسرا آیا اس کو بھی قتل کیا اب خود حضرت آیا جب خود آیا تو حضرت امام نے دور سے دیکھا عرب کا اتنا بڑا بہادر اور میرا بھتیجا تین دن کا پیاسا بارگاہ رب میں ہاتھ اٹھائے لیکن تاریخ نے لکھا اللہ اکبر جب حضرت سامنے آیا پوچھا یہ تلوار تمہارے ہاتھ میں تو میرے بیٹے کی ہے اور میں ہاں میں چاہتا ہوں اسی سے تجھ کو بھی جھنجھلایا آگے بڑھا مگر حضرت قاسم نے میدان جنگ میں جہاں شجاعت دکھائی وہاں جنگ کا طریقہ کیا ہوتا ہے حربے کیا ہوتے ہیں طریقے کیا ہوتے ہیں اس کو بھی سمجھا دیا دنیا کو تو دیکھو اس عالم میں بھی میری کیفیت کیا مسکرائے وہ حضرت تو اپنے کو بڑا بہادر عربوں میں سمجھتا ہے اور بڑا تجربہ کار میدان جنگ کا سپاہی سمجھتا ہے پھر کیا ہے ہو ایسا کہ تجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ گھوڑے پر کس طرح بیٹھا جاتا ہے تیرے گھوڑے کا نیچے کا تنگ جو وہ ٹوٹ چکا ہے وہ بھی تجھے خبر نہیں گھبرا کے نیچے جھک کے اپنے گھوڑے کے اس تسمے کو دیکھنے لگا جو باندھا جاتا ہے تاریخ نے لکھا بس یہ کہ جناب قاسم نے اس عالم میں بڑھ کر تلوار کا ایک وار جب کیا تو اس کے دو ٹکڑے ہو چکے تھے تین دن کی پیاس میں ایسی ضربت اور تین دن کی پیاس میں ایسی فکر اس سے پہچان لو جس گھر کے بچوں کی یہ کیفیت ہوگی اس گھر کے بزرگوں کا کیا عالم ہوگا بس عزیزوں یہ وہ وقت تھا کہ حضرت قاسم پیاس کی شدت جنگ جوش جذبہ تین دن کی پیاس گھوڑے کو پلٹایا آئے چچا پیاس ہلا کے دیتی امام نے ایک روایت ہے کہ ایک انگوٹھی دی بعض روایت تسلی دی میں نہیں کہہ سکتا حضرت قاسم کس طرح میدان کی طرف پلٹے لیکن اب کی جب پلٹے تو عالم یہ تھا کہ فوجیں پھر جمع ہو چکی تھی بس آپ سنیں چند لفظ امام حضرت قاسم نے گھوڑا دوڑایا پہلی صف ڈر کر چاروں طرف راستہ دیا حضرت قاسم جنگ کرتے ہوئے آگے بڑھے دوسری صف تیسری صف چوتھی صف صفوں کو توڑتے چلے جا رہے بہادری شجاعت لیکن تاریخ نے لکھا پیچھے صفیں بند ہوتی جا رہی ہیں بند ہوتی جا رہی ہیں یہاں تک کہ کسی نے بڑی مکاری کے ساتھ پیچھے سے ایک نیزہ مارا سامنے سے کسی نے تلوار ماری تین دن کا پیاسا شہزادہ ایک مرتبہ گھوڑے پر سنبھلا نہ گیا ڈگمگائے آواز دی اے چچا آخری سلام امام نے گھوڑا دوڑایا مقتل کی طرف رجمان چلے ادھر قاسم آواز دے رہے ہیں یا اممہ یا اممہ مورخین نے لکھا کہ جب حضرت قریب پہنچے امام اپنے بھتیجے کے قریب پہنچنے لگے تو آواز ابھی تک تھی یا اممہ ابھی تک آواز کانوں میں اے چچا اے چچا لیکن جب گھوڑا قریب پہنچا تو آواز بدل گئی اب اماں نہیں کہہ رہے تھے یا اماں اے ماں امام قریب آئے جب گھوڑے ادھر سے ادھر قاسم پر جب کسی گھوڑے کی ٹانپ پڑتی تھی کبھی چچا کو پکارے کبھی ماں کو آواز دیں اب جو یہ حضرت قریب پہنچے گھوڑے سے اترے دیکھا قاسم ایڑیاں رگڑ رہے ہیں آواز دیا ہے بیٹا تیرے چچا پر بڑا شاخ تو پکارتا رہا وہ آ نہ سکا آیا تو کام نہ آ سکا اور یہ کہہ کر اپنے بھتیجے کو اٹھایا سینے سے سینہ لگا ہوا تھا لے کر چلے پیر زمین پر خطے دے جا رہے تھے لاش قاسم خیموں میں لا کے رکھ دی گئی بیویاں واہ قاسمہ کا ماتم بلند تھا. Oh, my God.